पुरानी से पुरानी खांसी को करे छूमंतर। हाँ जी, बहुत सारे पेशेंटों में छींकें आती हैं, कफ आता है, सूखी खांसी रहती है या कफ वाली रहती है, सुबह उठते उठते नाक में से पानी आता है, ये सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। हम आज एक ऐसी ही दवाई के बारे में बात करने जा रहे हैं जो आपको सिंगल डोज, पहली डोज में ही गजब का रिजल्ट, शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। हम बात करने जा रहे हैं हमदर्द का जोसिना। ये लिक्विड फॉर्म भी आती है, दूसरा इसका चूर्ण या फिर ड्राई फॉर्म आता है जोसिंदा का काढ़ा, जो घर में आप बना सकते हैं। दोनों की पहले ही डोज में गजब का रिजल्ट आते हैं, या आपकी खांसी की समस्या से आप छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको कफ से रिलेटेड या और कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं डॉक्टर नसीब चौधरी, वेदा हेल्थ हॉस्पिटल, गुड़गांव।